बसमिलकुम मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोग सब खरीजे से होंगे मेरा नाम है वसीम अहमद आज हम डिस्कस करेंगे कि हम नमाज जनाज़ा जो है उसको कैसे अदा करें इसका क्या अजर सवाब है और इसमें कौन सी दुआएं हमें पढ़नी चाहिए वेरी अनफॉर्चुनेटली हम में से अक्सरियत लोग ऐसे हैं जो कि नमाज जनाजा के बारे में उसका तरीका कार के बारे में नहीं जानते और उसमें कौन सी दुआएं पढ़नी है वो भी नहीं उनको याद होती तो फर्स्ट ऑफ़ तो ऑल हमें इस चीज़ को बहुत अहमियत देनी चाहिए इसका बहुत अजर ववाब है नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि जो शख़्स खलूस नीयत से नमाज़ जनाजा पढ़ते हैं उसका अजर ववाब अल्लाह उसको एक करात के बराबर देते हैं और जो नमाज़ के बाद तदफीन तक कब्रस्तान में रुका रहता है तदफीन होने के बाद दुआ में शामिल होता है तो उसको अल्लाह तआला दो करात का सवाब देते हैं अब करात क्या है करात के बारे में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया कि करात क्या है तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब दिया कि उहद पहाड़ के बराबर तो आप इमेजिन करें कि एक छोटा सा अमल है जब हम इसको खलूस दिल से खलूस नीजत से इसको पढ़ेंगे करेंगे और अल्लाह अजर ववाब में हमें क्या रिवॉर्ड दे रहे हैं वो आप देखें कि दो के रात के बराबर हमें जो है अजर सवाब मिल रहा है तो इसका ख़्याल रखना चाहिए और इस अजर को हमें अपनी ज़िंदगी में शामिल करना चाहिए हम अक्सर जो है जब नमाज़ के लिए जाते हैं तो हमें पढ़ने का तरीक़ा नहीं आता इसके जो दुआएँ हैं वो नहीं आती तो अब हम इसके पढ़ने का तरीक़ा इसमें दुआएँ कौन सी पढ़नी चाहिए वो हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में सीखेंगे तो वी विल मीट अंटिल नेक्स्ट वीडियो व बरकातहू